So good afternoon students. In this lecture of digital image processing, the next topic is the arithmetic coding, which is also one of the compression method. It is the lossless compression method. So the very first point about the arithmetic coding is that it provides us an efficient code, which means that an entire sequence of the source symbols are assigned in a single arithmetic code word, which is then transferred to the receiver side. So the efficient code is the main important criteria in case of the arithmetic coding. The very important point about the arithmetic coding is that in which we are using the interval from 0 to 1. So all the bits, all the symbols are occurred in between the range of 0 to 1. So it is also called a string-based coding, because the code word itself define an interval of the real numbers between 0 and 1. It also provide a non-block codes, because in arithmetic coding, which can be traced to the work of Lyell, a one-to-one correspondence between the source symbol and the code words does not exist. So instead of the entire sequence of the source code is assigned a single arithmetic code word. So the code word itself define an interval of real numbers between 0 and 1. So we can say that the non-block, it generate the non-block codes. As the number of symbols in the message increases, the interval used to represent it becomes smaller, and the number of information units required to represent the interval becomes larger. So each symbol of the message reduces the size of the interval in accordance with its probability of occurrence. Meaning kya hai iska ki hum koi bhi symbols ki jo probability hai wo range kiske beech mein lete hain 0 to 1 mein, aur jaise jaise hum aage step by step usko reduce karte jayenge. Reduce means ki jo first symbol hai uska koi interval given hoga, ki range given hogi ki 0.02 से लेके 0.12 तक है, तो उस रेंज को आगे एक्सपेंड करेंगे और उस रेंज के इनविट हम सारे सिंबल्स को वैल्यूज असाइन करेंगे. सो दैट इज़ द मीनिंग ऑफ बाय यू रिप्रेजेंटिंग द इंटरवल. सो इट विल बी द इंटरवल बिकम्स लार्जर एज वी एक्सपेंड मोर एंड मोर सिंबल्स इनटू इट. So the code words are of the fixed length. So the algorithm for the arithmetic coding is that first step में हम क्या करते हैं कि कोई भी हमें symbols given है तो उनकी probability given होगी, तो उसको हम divide कर देते हैं, मतलब कि range specify कर देते हैं 0 to 1 में के बीच, so that to represent the entire message. जो मैसेज हमने कंप्रेस करना है उसको इनकोड करने के लिए हम 0 से 1 की रेंज में उस वैल्यूज को लिख देते हैं. देन स्टेप 2 इज एक्सपेंड द फर्स्ट लेटर टू बी कोडेड अलोंग विद द रेंज. सो अगर हम एग्जांपल की तरफ से देखें कि फर्स्ट स्टेप क्या है, कि पहले तो हमें गिवन होगी कि सिंबल्स हमें गिवन होंगे. सिंबल्स हमें गिवन है A1, A2, A3 एंड A4. प्रोबेबिलिटी गिवन है 0.2, 0.2, 0.4 एंड 0.2. सब इंटरवल्स भी गिवन है हमें इनिशियल, कि पहली की रेंज 0.0 से लेके 0.2 के इन बिटवीन हमारा सिंबल कौन सा आएगा, A1. सिमिलरली 0.2 से लेके 0.4 के इन बिटवीन हमारा सिंबल आता है A2, जिसकी प्रोबेबिलिटी क्या है 0.2. तो ऐसे ही A3 की गिवन है एंड A4 का इंटरवल गिवन है. सो फर्स्ट स्टेप में हमें इनकोडिंग करनी है, तो हम क्या करेंगे कि जो सारी जो प्रोबेबिलिटी की वैल्यूज़ है उसे हम किस में रख देंगे, एक रेंज स्पेसिफाई कर देंगे 0 to 1. सो जब हम रेंज को स्पेसिफाई कर देंगे, यहाँ पर हमने रेंज क्या रखी 0 to 1, तो 0 से लेके 1 के बीच में फर्स्ट A1 सिंबल आया, तो A1 कि सब इंटरवल क्या है 0.0 से लेके 0.2 तक A1 वैल्यू है. नेक्स्ट 0.2 से लेके 0.4 तक A2 वैल्यू है. क्लियर. 0.4 टू 0.8 में A3 वैल्यू है. 0.8 से 1.0 तक A4 वैल्यू है. सो दिस इज़ द वेरी फर्स्ट स्टेप. तो डिवाइड हो गया हमारी रेंज.
सेकेंड एक्सपेंड द फर्स्ट लेटर टू बी कोडेड अलॉन्ग विद द रेंज. तो एक्सपेंड द फर्स्ट लेटर कहते हैं, फर्स्ट लेटर क्या है A1, A1 को एक्सपेंड कर दो. क्लियर. तो उसकी रेंज क्या है A1 की, 0 से लेके 0.2 तक एक्सपेंड कर दो. देन क्या करना है हमने, एक्सपेंड द फर्स्ट लेटर टू बी कोडेड अलॉन्ग विद द रेंज. फर्दर सब डिवाइड दिस रेंज इनटू द नंबर ऑफ सिंबल्स एंड रिपीट द प्रोसीजर अंटिल द टर्मिनेशन करेक्टर इज एनकोडेड. सो यहाँ पर क्या है कि फर्स्ट को एक्सपेंड करके फिर दोबारा हमने क्या है कि वैल्यूज को प्रोबेबिलिटी उसकी रेंज जो है वो कैलकुलेट करनी है. सब डिवाइड दिस रेंज इनटू द नंबर ऑफ सिंबल्स. सो हम अगर देखें कि A1 की अब रेंज क्या होगी, तो उसके लिए हम फॉर्मूला यूज़ करते हैं. D इज द डिस्टेंस हुज वैल्यू बिकम्स, कहाँ से हम वैल्यू निकालते हैं D की, अपर बाउंड माइनस द लोअर बाउंड. अपर बाउंड माइनस द लोअर बाउंड, अपर बाउंड क्या है, अबव वैल्यू. जैसे कि यहाँ पर है 0.2 अपर वर्ड वैल्यू है एंड 0 इज लोअर वर्ड. सो अपर बाउंड वैल्यू इज 0.2. अगर हमने फर्स्ट वैल्यू यहाँ पर A1 का इंटरवल निकालना है, क्लियर. फर्स्ट स्टेप क्या था, 0 से लेके 1 के इंटरवल में जो गिवन है वैल्यूज वो असाइन कर दी हर सिंबल को. देन उसके बाद फर्स्ट सिंबल को एक्सपेंड करना है. देन अगेन ये वैल्यूज जो है सब इंटरवल्स जो है वो फाइंड आउट करने हैं फॉर ईच सिंबल. तो वो कैसे फाइंड आउट करने हैं, पहले डिस्टेंस निकालना है. डिस्टेंस का फॉर्मूला क्या है कि अपर बाउंड वैल्यू दैट इज 0.2, अगर A1 का इनिशियल पॉइंट ये निकालना है तो 0.2 माइनस लोअर बाउंड, लोअर बाउंड स्मॉलेस्ट वैल्यू क्या है 0.0. तो दोनों को हमने सब्ट्रैक्ट किया, वैल्यू इज 0.2. उसके बाद रेंज ऑफ सिंबल कैसे निकालनी है, अब रेंज भी चाहिए हमें. तो रेंज ऑफ सिंबल कैसे निकालेंगे हम, द लोअर बाउंड रेशियो, लोअर लिमिट, ठीक है, लोअर लिमिट और द लोअर बाउंड वो लिख सकते हैं हम, प्लस डी. डी इज द डिस्टेंस जो हमने यहाँ से निकाला, ब्रैकेट में इनटू क्या है, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ द सिंबल. ठीक है, A1 की निकाल रहे हैं तो A1 की इस A1 सिंबल की फर्स्ट रेंज निकालनी है तो उसकी प्रोबेबिलिटी इनटू. ठीक है, तो फॉर्मूला के अकॉर्डिंग अगर A1 की रेंज ऑफ सिंबल, ROS क्या है यहाँ पर, रेंज ऑफ सिंबल, तो वो निकालनी है तो लोअर लिमिट क्या है 0, रेशो लोअर लिमिट इज 0, प्लस डी. डी क्या है 0.2 इंटू प्रोबेबिलिटी ऑफ द सिंबल क्या था 0.2, प्रोबेबिलिटी इनिशियल जो गिवन थी दैट इज 0.2 इंटू 0.2 0.04. सो द फर्स्ट रेंज फॉर द A1 सिंबल व्हेन वी आर एक्सपेंडिंग द A1 रेंज, सो A1 की सिंबल की रेंज वैल्यू क्या आ जाएगी 0 से लेके 0.04. क्लियर. सिमिलरली हम सेकंड A2 की रेंज निकालेंगे, उस केस में अपर बाउंड क्या हो गया, अब हमारे पास अपर बाउंड क्या है यहाँ पर जो वैल्यू हमने निकालनी है, सो अपर बाउंड इज 0.04. क्लियर. तो यहाँ पर हमारे पास 0.4 अपर बाउंड क्या है जो पहले इंटरवल में था, कि अपर बाउंड क्या है 0.4, लोअर बाउंड इज 0.2. क्लियर. तो लोअर लिमिट यहाँ पर बट लिखनी है 0.04, क्योंकि हम यहाँ से अब आगे वाली निकालनी है तो उससे पहली लिमिट क्या है, लोअर लिमिट क्या है 0.04. तो लोअर लिमिट यहाँ पर आ गई 0.04, रेशियो 0.04 प्लस डी. डी इज द अपर बाउंड माइनस द लोअर बाउंड. अपर बाउंड क्या है 0.4 माइनस 0.2 इंटू द प्रोबेबिलिटी. प्रोबेबिलिटी क्या है A2 की 0.2. क्लियर. नेक्स्ट इनको हमने सॉल्व किया, देन वैल्यू बिकम A2 की रेंज ऑफ सिंबल क्या आ गया हमारे पास अब 0.08. क्लियर. तो वैल्यू नेक्स्ट बिकम 0.08. तो ऐसे हम आगे निकाल लेंगे. क्लियर. तो हर वैल्यू का यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि अपर बाउंड एंड लोअर बाउंड ये रखते हैं और लोअर लिमिट जो हम निकाल रहे हैं उससे पहले वाली. क्लियर. यहाँ पर लोअर लिमिट क्या थी 0.04. आगे हम A3 की निकालेंगे, तो
तो A3 के जो अपर बाउंड है वो 0.8 माइनस 0.4 बिकम्स 0.4 डिस्टेंस, D की वैल्यू क्या आ गई 0.4 इंटू प्रोबेबिलिटी 0.4 डेट बिकम्स 1.6 एंड यहाँ पर लोअर लिमिट क्या है 0.04, तो यहाँ पर हम A3 की वैल्यू निकाल लेंगे। क्लियर। अब हमारे पास अगर आगे वैल्यू निकालने की फ़िलहाल ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम आगे A2 को फिर एक्सपेंड करेंगे। क्लियर। क्योंकि स्टेप ही यही था, स्टेप क्या था कि फर्दर सब डिवाइड दिस रेंज इनटू द नंबर ऑफ सिंबल्स, रिपीट द प्रोसीजर टिल द टर्मिनेशन करेक्टर इज एनकोडेड। जब तक हम लास्ट सिंबल तक नहीं आ जाते तब तक उसको इंटरवल्स को हमने एक्सपेंड करते जाना है। तो नेक्स्ट इंटरवल कौन सा है, A2। A2 को एक्सपेंड किया, लोअर लिमिट वैल्यू इज 0.04 एंड अपर वैल्यू इज 0.08। ठीक है, तो वहाँ पर हमने फिर अगेन फॉर्मूला अप्लाई करना है। तो वहाँ पर हम यहाँ रेंज ऑफ सिंबल सभी की निकाल लो, पहले रेंज ऑफ सिंबल इस फॉर्मूला के अकॉर्डिंग, सेकंड वाले इंटरवल में सभी की निकाल लो, देन थर्ड वाले में इस यहाँ पर हम अब A2 को एक्सपेंड किया, देन A1 का रेंज फिर निकालेंगे, A2 की रेंज ऑफ सिंबल फिर निकालेंगे, A3 की निकालेंगे, A4 की निकालेंगे, उसके बाद A3 को एक्सपेंड करेंगे, देन उसके बाद A4 को एक्सपेंड करेंगे, फॉर्मूला सेम ही लगेगा। तो फाइनल हमारे पास एंड में जो रेंज आई वो एंड में रेंज क्या आ गई है, अब द रेंज इज नेक्स्ट टर्म में यहाँ से A3 एंड A4 को किया, नेक्स्ट हमारे पास फाइनल जो रेंज आती है दैट इज 0.06242 0.0688। क्लियर। तो A4 की यहाँ पर रेंज क्या है 0.06752। तो आगे से आगे जैसे जैसे हम इसको एक्सपेंड करते जाएंगे वैसे वैसे हमारे पास आगे से आगे शॉर्टेस्ट वैल्यूज आई जाएंगी सिंबल्स की। सो जैसे जैसे हम जाते जाएंगे वैसे वैसे वो नैरो होती जाएगी। सो द फाइनल मैसेज सिंबल जो होगा विच मस्ट बी रिजर्व्ड एज अ स्पेशल एंड मैसेज इंडिकेटर, जो एंड में आएगी रेंज वो हमारा एंड में जो मैसेज एनकोड होके जाएगा विद दैट प्रोबेबिलिटी लिमिट। तो उसकी जो लिमिट वैल्यू आएगी उस हिसाब से हमारा मैसेज एनकोड होके जाएगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पर मैसेज लास्ट एनकोड क्या हो रहा है इंटरवल 0.08, दैट कैन बी यूज टू रिप्रेजेंट दैट मैसेज। सो वी कैन यूज द 3 डेसिमल डिजिट्स ऑल्सो टू रिप्रेजेंट द 5 सिंबल मैसेज। सो वी कैन ट्रांसलेट दैट वैल्यू दैट मैसेज by applying this arithmetic coding expression or method and then encode the message and then transfer the on the other side. So this method is to be used as the lossless compression. So the next we have the lossless predictive coding that we will discuss in the next video lecture.